पोर्ट फिगो है। इसका प्रॉब्लम साउंड का है, नॉकिंग है थोड़ी टैपिट कवर के अंदर। देखते हैं कैसे। हाँ मेरे तरह स्टार्ट करो। हाँ टायर ऑयल है, कोई रॉकर में प्रॉब्लम है, देखते हैं। टैपिट कवर खोल दिए। ये इसका कैम शॉक, इसके ऊपर एक मार है। ये साफ है, तो घुमाओ। ये इसके ऊपर भी मार है, ये पूरा घस गया है। घुमाओ और चेक कर लेंगे ना पूरे। दो तो हो गए। दो चेक हुए। ये यहाँ पे इसके ऊपर भी है। घुमाओ। तीन हो गए, तीन। एक नंबर क्लियर है। दो नंबर, दो नंबर पे थोड़ा माइनर है। तो तीन नंबर क्लियर है। दो पे मार है। तीन, एक, दो क्लियर। घुमा। चार नंबर पे भी मार है, ठहरो। ये चार नंबर लो। ये डैमेज है पूरे। एक कैम शॉट पहले वाला जो डैमेज है। ये भी दूसरा, ये भी सेकंड है। फ्रेश है लेकिन। करते हैं फिट अभी। ये हो गया पूरा फाइनल फिटिंग। अभी करते हैं इसको स्टार्ट। स्टार्ट करो। कर चला गया। देख करो। ये केम शाफ्ट की वजह से इसकी नॉकिंग जो कड़कड़ की आ रही थी, इसका ही प्रॉब्लम था। इसके चार पॉइंट घसे गए वाले थे इसके, जो इसके लिए उसका इतना साउंड आ रहा था कड़कड़ कड़। अभी एक नंबर हो गया साइलेंट।